अस्सलाम वालेकुम जी। आज 3 मई 2024 और हम मौजूद हैं अटक पे फ़िशिंग के लिए। यहाँ पे हम आए हैं अटक, बहुत ही खूबसूरत जगह है। बहुत ही खूबसूरत जगह है जी। फ़िशिंग पे हम आज यहाँ पे मौजूद हैं और रात में हमने यहाँ पे तकरीबन चाइना के पकड़े हैं, 3-4 दाने पकड़ लिए हैं चाइना के, और एक पहाड़न है मच्छी वो पकड़ी है। यहाँ पे तकरीबन आप कह लें कि हर नस्ल की मच्छी जो है ना वो शिकार में आपको मिलेगी। यहाँ पे आपको चाइना जो है वो ज़्यादा तादाद में इस टाइम लगेगा, और पहाड़न मच्छी है, दूसरा रोहू भी है, और अपना क्या नाम है, मल्ली है, सिंगाड़ा भी है। मौसम भी माशाल्लाह ज़बरदस्त है। रात में ठंड थी, अभी ओस काफ़ी पड़ी है रात में। अगर आप यहाँ पे फ़िशिंग के लिए आना चाहते हैं तो आपको अटक शहर में आना पड़ेगा। अटक शहर से ये जो है आप कह लेंगे तकरीबन अटक शहर में ही आता है। मेन शहर से ये तकरीबन आप कह लें कि 4-5 किलोमीटर जो है ना दूर है। हम आपको इंशाल्लाह अपनी दूसरी वीडियो में, क्योंकि भी मैं अपने कैंप से थोड़ा सा करीब ही हूँ, दूर गया था ज़रा, मैं चेक करने गया था आगे भी सुबह, अब क्योंकि रोशनी हुई है। हम कल पहुँचे थे मगरिब के टाइम, तो आगे जगह इतनी ज़्यादा देख नहीं सके। दूसरी वीडियो में इंशाल्लाह हम आपको जो शिकार हुआ है वो भी दिखाएंगे। ये पॉइंट है जी, ये हमारा कैंप लगा हुआ है। चलें जी, इंशाल्लाह दूसरी वीडियो में अभी आपको हम जो शिकार लगा है वो भी दिखाएंगे। तब तक हो सकता है और भी मज़ीद कोई शिकार लग जाए, क्योंकि अभी रोशनी हुई है, तो देखते हैं फिर। ओके जी, अल्लाह हाफ़िज़।